अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। देखें, ये एक अशरातुल अर्ज़ है, हमारे यहाँ से देसी ज़बान में बिंडा बोलते हैं। आप मेरे इर्द गिर्द और भी बहुत सारे ये बोल रहे हैं, आपको आवाज़ें आ रही होंगी। तो आपके यहाँ इसको आपकी ज़बान में क्या कहते हैं, कमेंट्स में बताएं प्लीज़। और इसको हम अब आज़ाद कर देते हैं कि जाए अपनी ज़िंदगी जिए।